बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जाफ़र अफरीदी और मैं तमाम देखने वालों को अपने यूट्यूब चैनल पे खुशामदीद कहता हूं। फ्रेंड, रोड के रिलेटेड इस वीडियो में आज मैं एनजीसी के ऊपर बात करूंगा। एनजीसी हम कैसे बनाते हैं, एनजीसी के लेवल हम कैसे रीड करते हैं, हमें कैसे आइडिया होगा कि हमारा एनजीसी किस जोन में है। आज इंशाल्लाह इसके रिलेटेड मैं बात करूंगा। सबसे पहले तो फ्रेंड मैं आपको ये बताऊं कि जब आप साइट पे काम स्टार्ट करते हैं आपके पास प्रोफाइल, टिपिकल सेक्शन और इसके अलावा आपके पास एनएसएल ये मौजूद होने चाहिए, क्योंकि जब आप काम स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आपने अपना एनएसएल, एफआरएल या अगर आपके पास क्रॉस सेक्शन मौजूद है साइट पर तो वो देख के आपने चेक करना है कि ये हमारा फिल पोर्शन है या फिल पोर्शन नहीं है। जहाँ पे आपके पास फिलिंग एरिया है वहाँ पे डियर फ्रेंड आपने एनजीसी तैयार करना है। सबसे पहले आपने जो आपका सरफेस है वो सरफेस आपने फ्लो करना है और उसमें जो ग्रास रूट्स वगैरह बुशेस ये क्लियर करना है। क्लियर करने के बाद आपने इसको प्रॉपर तरीके से पानी लगा के इसको मिक्सिंग करना है मटेरियल को, और फिर आपने बेड बना के इसके ऊपर कंपैक्शन करनी है। डियर फ्रेंड, सबसे पहले मैं आपको ये बताऊं कि जब आप एनजीसी तैयार करते हैं, एनजीसी तैयार करने के बाद आपके पास एनजीसी के लेवल और एफआरएल, फिर आप इसको कैलकुलेशन करेंगे कि आपका ये किस जोन में है। यानी आपको पहले से ये आइडिया होगा कि आपका जो एरिया है ये किस जोन में है, ए जोन में है, बी जोन में है, सी जोन में है। आपने पहले से कैलकुलेशन करना है, फिर इस कैलकुलेशन के मुताबिक आपने काम करना है। यानी अगर आपके पास फिलिंग एरिया है तब आप एनजीसी बना सकते हैं। अगर आपके पास कटिंग एरिया है तो आपने प्रिपरेशन करना है। वो भी इंशाल्लाह आने वाले वीडियोस में हर चीज़ में कवर करके हर चीज़ आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। डियर फ्रेंड, जब आप एनजीसी तैयार करते हैं, एनजीसी तैयार करने के बाद आपने लेवल पढ़ने होते हैं। यानी आपने लेआउट करना है, आपने चूने के साथ मार्किंग करना है और आपने इसके ऊपर लेवल रीड करने हैं। जब आप लेवल पढ़ेंगे फिर आपने लेवल शीट है वो तैयार करना है। यानी ये एनजीसी का प्रोसेस है। एनजीसी बनने के बाद फिर इसके ऊपर जो लेयर वाइज काम होता है वो स्टार्ट। एनजीसी बनाने के बाद फिर लेयर वाइज काम स्टार्ट हो जाता है और फिर आपने करेक्शन लेयर्स डालने हैं और उस हिसाब से आपका जो रोड का स्लोप है वो आपने मेंटेन करना है। डियर फ्रेंड, इंशाल्लाह आने वाले वीडियोस में ये हर चीज़ में क्लियर करूँगा कि एनजीसी जब हम बनाते हैं तो हमारे पास जो लेवल होता है वो हम कैसे कैलकुलेशन करते हैं, और इसकी जब कैलकुलेशन हम करते हैं तो उसका टो हमारे पास कितना बनती है, कितना हमने कितने विड्थ में एनजीसी तैयार करना है। इंशाल्लाह ये सारा प्रोसीजर आने वाले वीडियोस में स्टेप बाय स्टेप में बताऊंगा। उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।